बच्चे को रिमोट वाली कार के साथ खेलते देखकर वहां पर चिंटू खेलने के लिए आ जाता है, लेकिन बच्चे चिंटू को धक्का देते हैं। ये सब देखकर चिंटू के पापा खिलौनों की दुकान से चिंटू के लिए नई कार खरीद लेते हैं। कार के पास कोई न देखकर चिंटू कार चुराता है। घर जाने के बाद पापा को बताता है कि कार दोस्तों ने दी है। पापा से झूठ बोलकर चिंटू को बुरा लगता है। फिर चिंटू कार उन बच्चों को वापस करके उनसे माफी मांगता है। चिंटू घर आने पर पापा के हाथ में नई कार देखकर चिंटू बहुत खुश होता है। फिर पापा के गले लगकर ऐसी गलती फिर दोबारा नहीं करूँगा कहकर माफी मांगता है।